और ये एक नए भविष्य की शुरुआत है। हमारी टेक्नोलॉजी अभी भी काफी पीछे है, पर तुम एक दिन जरूर समझोगे, और जब ऐसा होगा तुम दुनिया को बदल दोगे। बस एक बात को हमेशा याद रखना, मेरी सबसे बड़ी रचना तुम हो, टोनी। В камине в 6 утра фотография.